अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हेल्थ केयर की जानब से मैं हूं मोहम्मद हाशिम। आज हम आपको रिव्यू देने जा रहे हैं इबुक टैबलेट पर। इबुक 10 mg टैबलेट, इनके क्या यूजेस हैं, इनकी क्या बेनिफिट हैं, इसके मुमकिन क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं, ये सब तफसील जानने से पहले सबसे पहली मेरी ज़मीन से गुजारिश है कि प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दें। जो मेरे चैनल पर पहली बार है उनसे गुजारिश है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। ईबक टैबलेट अच्छी और टॉप क्लास कंपनी यानी कि हैकी कंपनी की टैबलेट है, जो कि मुख्तलिफ किस्म की एलर्जी के हवाले से इस्तेमाल की जाने वाली एक आला क्वालिटी की टैबलेट है, जो कि मुकम्मल नींद से पाक है। इसके अंदर कोई गलूदगी नहीं है। ड्राइविंग हजरात इसको भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उनको अगर एलर्जी की मसला है, किसी किस्म की एलर्जी का मसला है, मौसमी एलर्जी, नज़ला ज़ुकाम, खांसी, गले वाली एलर्जी, इसके अलावा हर किस्म की एलर्जी के लिए आप इसको, फंगस के लिए भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर इसको आपको पुरानी से पुरानी खारिश है, मतलब महीनों पुरानी, सालों पुरानी खारिश है, आपको खारिश मुकम्मल ख़त्म नहीं होती, तो बार बार आप टैबलेट यूज़ करते हैं लेकिन फिर भी आपको बेनिफिट नहीं मिलता, तो एक बार इबक टैबलेट इस्तेमाल, इसका तरीका इस्तेमाल भी मैं आपको साथ साथ बताता चलूँगा। इसका तरीका इस्तेमाल भी मैं आपको साथ इस तरह से बताऊंगा जैसे ही इसकी रिव्यू दूंगा। यानी कि अगर आपको नज़ला ज़ुकाम, खांसी वाली एलर्जी है, नज़ला यानी कि मुसलसल रहता है, जिसको हम दहमी नज़ला कहते हैं, हर वक्त आप नज़ला को छींकें आती रहती हैं, तो इबक टैबलेट का इस्तेमाल आपके लिए बहुत ज़रूरी बन जाता है। इसका तरीका इस्तेमाल ये कि एक टैबलेट रोजाना की बुनियाद पर, अगर आपको नज़ले वाली एलर्जी है, गले में रेशा रहता है और साथ ही खांसी, नज़ला ज़ुकाम मुसलसल रहता है, गले में रेशे के साथ नज़ला ज़ुकाम, मुसलसल खांसी रहती है, मसला आपको दहमी नज़ला, जिसको हम कहते हैं दहमी नज़ला, हर वक्त नाक से रेशा बहना, इसके अलावा नाक से मुख्तलिफ किस्म की आवाज़ें आना, ये एक नज़ले की लामात होते हैं। जैसा कि एलर्जी, जिसे कि एलर्जी कहते हैं, इनके पुराने से पुराना एलर्जी और इनके नज़ला ज़ुकाम, ये वगैरह सब नज़ले ज़ुकाम की इनके एलर्जी की अलामत होती हैं, इनके मौसमी एलर्जी। बात कर मौसमी एलर्जी है तो कि मौसम जैसे तब्दील होते हैं एलर्जी बहुत ज़्यादा, अप्रैल और मई के महीनों में काफ़ी ज़्यादा फॉगन की वजह से एलर्जी बहुत ज़्यादा बनती है, जिसके लिए आप इसको एक बेफिक्र होकर एक बेहतरीन किस्म की टैबलेट इस्तेमाल की जाती है। इनके आपको बताता चलूँ, एक टैबलेट रोज़ाना की बुनियाद पर इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह आपको इसका अच्छा और मौसर किस्म का रिजल्ट मिलेगा। एक बेहतरीन, एक आला क्वालिटी की टैबलेट है, एक बार ज़रूर ट्राई करें। इनकी ओडी डोज भी इस्तेमाल करें। अगर आपको मौसमी एलर्जी यानी कि नज़ले वाली एलर्जी है, तो फिर एक टैबलेट रोज़ाना की बुनियाद पर इस्तेमाल करें। इसके अलावा अगर आपको जिस्म के बॉडी के किसी हिस्से पर एलर्जी है, यानी कि स्किन एलर्जी है, स्किन इन्फेक्शन है, स्किन पर काफ़ी ज़्यादा दाने निकल आते हैं, इसके अलावा पुराने से पुरानी एलर्जी है, आप काफ़ी ज़्यादा एलर्जी की मेडिसिन यूज़ करते हैं लेकिन आपको बेनिफिट नहीं मिलता, तो एक बार इबक टैबलेट इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह आपको इसका अच्छा और मौसर किस्म का रिजल्ट मिलेगा। आपको पुरानी से पुरानी खारिश है, इसके अलावा अगर आपको प्राइवेट जगह यानी कि बरूनी खारिश, अंदरूनी खारिश यानी कि जगह ऐसी टांगों के दरमियान में खारिश, जिसको कहते हैं प्राइवेट खारिश, जगह पर खारिश, अगर वहां पर आपको खारिश यानी कि दाने निकल आते हैं, एलर्जी है, खुरदरी है, इसके अलावा फंगस का मसला है, फंगस ऐसी होती है कि जहाँ पे एक दाना निकलता है, उसका अगर गंदा पानी निकल आए तो वो दूसरी जगह आहिस्ता आहिस्ता फैलता फैलता, ये ज्यादातर सर में एलर्जी होती है, जिसको कंट्रोल करने के लिए अच्छी और टॉप क्लास किस्म की टैबलेट होनी चाहिए, जैसे कि इबक टैबलेट एक अच्छी और टॉप लेवल की मेडिसिन है। एक बार जरूर ट्राई करें, इंशाअल्लाह आपको इसका अच्छा और मौसर किस्म का रिजल्ट, एक बेहतरीन, एक आला क्वालिटी की टैबलेट है, जो कि हर मेडिकल स्टोर, हर फार्मेसी से आपको आसानी से, क्योंकि एक आला क्वालिटी की टैबलेट के साथ साथ एक बेहतरीन किस्म की कंपनी की टैबलेट है, एक ज़बरदस्त किस्म की टैबलेट, एक जो कि हर मेडिकल स्टोर, हर फार्मेसी के साथ साथ, अगर आपको मुकम्मल यानी कि पुराने महीनों की खारिश है, तो एक टैबलेट रोजाना की सुबह शाम भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, या अपनी जाती मॉलिश ओपिनियन लेकर इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। बाकी इसके अलावा इसके कोई ऐसा साइड इफेक्ट नहीं जो मैं आपको साइड इफेक्ट बताता चलो। बाकी इसके इस्तेमाल से अगर वॉमिटिंग हो तो कोई ऐसा मसला नहीं है, वो आहिस्ता आहिस्ता रुकना शुरू हो जाएगी। बाकी इसके इस्तेमाल से अगर एलर्जी शुरू हो जाए, रेडनेस बनना, जिसम पर दाने बनना शुरू हो जाए, तो फिर इसको हरगिज़ इस्तेमाल ना करें। पहले अपनी ज़ाती मौले से मशवरा करें, फिर इसको इस्तेमाल करें। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को ज़रूर शेयर करें, आगे शेयर करें, और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अपना और अपने दोस्तों का ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद। अल्लाह हाफिज़।